हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप पुरानी से पुरानी खांसी किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा नुस्खा है, इसको जरूर आजमाएं और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। और आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ डाबर सीतोपलाब्धि चूर्ण के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये मैं आपको यहाँ पर वही चीज़ें बताती हूँ जो मैंने खुद यूज़ कर रखी हैं। आपने मेरे चैनल पर देखा भी होगा कि मैं फालतू की वीडियो नहीं डालती हूँ जिनके बारे में मुझे नहीं पता होता है, जिनका मुझे एक्सपीरियंस होता है, जिनके बारे में मुझे पता होता है, जो मैंने खुद यूज़ की होती है, मैं उनके बारे में ही बताती हूँ। फ्रेंड्स, ये डाबर का चूर्ण है सीतोपलाब्धि, और ये खांसी में बहुत राहत देता है और रियल में बहुत बेनिफिशियल चूर्ण है। इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। ये मेरे पास 60 ग्राम का पैक है और ये 100 के समथिंग इसका रेट है। और ये आपकी जो खांसी हो जाती है, आपको कैसी भी खांसी हो, काली खांसी हो, कैसी सूखी भी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, ये उसमें बहुत फ़ायदा करता है। और इसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतना कम है। इसमें दालचीनी वगैरह सब कुछ ऐड है जो आपकी खांसी को ठीक करने में बहुत सहायता करता है। इसका टेस्ट भी अच्छा है जो आपको कभी भी निराश नहीं करेगा। कई लोग चूरन खाने में बहुत झिझकते हैं, तो ये उनके लिए बहुत अच्छा है। आप इसको आराम से खा सकते हैं और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे इजीली मिल जाएगा। ये कई कंपनीज़ में अवेलेबल है, मगर मुझे डाबर का जो ये चूर्ण है सीतोपलाब्धि बहुत बेस्ट लगा, क्योंकि इसकी जो क्वांटिटी है, जो क्वालिटी है, वो बहुत बेस्ट है। और ये इसकी जो सेल्फ़ लाइफ है वो 2 ईयर है। आप इसको 2 ईयर तक रख सकते हैं अपने पास। और ये आयुर्वेदिक है, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आप इसको बच्चों को भी दे सकते हैं, 5 से 6 साल के बच्चों को भी दे सकते हैं आप। तो इसको आपको कैसे लेना है ये भी मैं आपको बताऊँगी। तो फ्रेंड्स, इसको मैं आपको दिखा देती हूँ। डाबर का है मेरे पास और ये अंदर से इस तरीके से आता है पाउडर के बेस में। तो आपको क्या करना है, जब भी आप इसको लें, एक कटोरी में इसको 1 चम्मच के समथिंग ले लें और इसमें आपको ऐड करना है चूरन, सॉरी शहद। शहद डाल के आपको इसको हमेशा लेना है। इस तरीके से आप इसमें शहद ऐड कर लीजिए और फिर इसको मिक्स कर लीजिए। और आपको शहद के साथ इसको मिक्स करके खाना है, तभी ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। और आपकी जो खांसी है, अगर आपको जुकाम रहता है, अगर आपको अस्थमा है या सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, तो ये उनके लिए भी बहुत अच्छा चूरन है। आप इसमें थोड़ा और शहद ऐड कर लीजिए, तो ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। अगर आपके टॉक्सिन हैं तो उसको में भी ये फ़ायदा करता है। इस तरीके का ये लेप बन जाता है और आपको इसको उंगली से चाटना होता है और ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा सीतोपलाब्धि चूरन। और सच में इसका जो रेटिंग में अगर आपको बताऊँ, ये 100 में से 100 नंबर्स देने चाहिए इस चूरन को। खांसी तो रियल में, क्योंकि ये मैंने खांसी में यूज़ किया है, खांसी इसकी पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है चूरन से। अगर आपको शुगर है तो शुगर वाले पेशेंट क्या करें, इसको शहद से ना लेके, जैसे मैंने आपको बताया, इतनी क्वांटिटी ले लीजिए, आधी चम्मच, और उसमें दूध डाल के आप इसको ले सकते हैं अगर आपको शुगर है तो। और शुगर नहीं है तो आप इसको शहद के साथ लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये खांसी में बहुत फ़ायदा करता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये ज़्यादा महंगा भी नहीं होता। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।